देखो भाई, उसको शॉक सेट करने के लिए दिया। ये देखो डोमिनर का शॉक इधर है, वो एमटी का शॉक फिक्स कर रहा है। डोमिनर एमटी का एक काम सीखेगा, देखो कैसे सीखेगा। ये इसका है इदिंडेना इदिंडेना वरा इदिंडेना, ये शॉक इसमें फिक्स कर रहा है। ये देखो ये डोमिनर का शॉक इधर पड़ा हुआ है, वो फिक्स कर रहा है ये वाला। कैसे काम सीखेगा बोलो, आप लोग ही बोलो, कमेंट में बताओ।